नमस्कार, मैं विकास। आप देख रहे हैं आपकी आवाज़ न्यूज़ 24 लाइव। और एक मुद्दे के साथ मैं आज आया हूँ। आप लोग रेलवे में सफ़र करते होंगे और तमाम वो सेवादार रेलवे में रहते हैं जो आपकी सेवा में तत्पर रहते हैं, लेकिन उन लोगों को जब इंसाफ नहीं मिलता है। आपको बताना चाहूँगा, रेलवे में जब आप सोते हैं तो आपको चद्दर देने वाला भी होता है, जब आप खाने की डिमांड करते हैं तो खाना देने वाला भी होता है, वहाँ पर साफ़ सफाई करने वाले भी लोग होते हैं। लेकिन आपको बताना चाहूँगा कि उनको जो सैलरी मिलती है वो बहुत कम मिलती है, 7,000 या 8,000। उनको ईएसआई, पीएफ, फंड, बोनस, जितने भी तमाम तरह की जो सुविधाएं हैं उनसे वो महरूम रहते हैं और कहीं ना कहीं वो एक आर्थिक तंगी के दौर से गुजरते हैं। तो ऐसे में एक शख्स आते हैं, लोगों का दर्द सुनते हैं और उन लोगों के लिए वो पार्लियामेंट में भी लेटर देते हैं और रेलवे बोर्ड में भी लेटर देते हैं। और वहां से जब रिकमेंडेशन आती है कि हाँ ठीक है, जो आप लड़ाई लड़ रहे हैं वो कहीं ना कहीं जायज़ लड़ाई है, कानूनी लड़ाई है, और उसमें रेलवे बोर्ड और पार्लियामेंट बोर्ड है, दोनों ने अपनी सहमति जताई है और बहुत जल्दी उस पर कार्रवाई होने वाली है। मैं कोई और नहीं है, मैं बात कर रहा हूँ अशोक गगयानी जी की। जी हाँ, 1 लाख वर्कर हैं रेलवे के जो इस पीड़ा से अभी उसके भुक्तभोगी हैं, वो इस पीड़ा को झेल रहे हैं। लेकिन जब वो अशोक गगयानी जी से मिले, उन्होंने तमाम चीज़ें उनकी देखी और उनकी जानकारी ली, और तब जाके कहीं ना कहीं उनकी इंसाफ की लड़ाई में अशोक गगयानी जी कूदे। और आपको बताना चाहूँगा, लेटर भी मौजूद हैं, अशोक गगयानी जी भी मौजूद हैं और खुलासा करेंगे एक एक पेज का कि आखिर मामला क्या था पूरा। अशोक गगयानी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपकी आवाज़ न्यूज़ 24 लाइव में। धन्यवाद आपका। सर, क्या था पूरा मामला और ये क्या अभी जो 1 लाख वर्करों को जो इंसाफ मिलने वाला है वो पूरा मामला क्या है, जरा जानने की कोशिश करेंगे। देखिए, मैं करीब 2 साल 3 साल से रेल वर्कर्स के साथ काम कर रहा हूँ, जो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स हैं, और जो खासतौर पे राजधानी मुंबई दिल्ली राजधानी है, इसके वर्कर्स हैं जिनको निकाल दिया था। 300 साढ़े 300 वर्कर्स हैं, तो उनके इलीगल तरीके से नौकरी से निकालने का केस भी मुंबई में मैंने लगाया हुआ है। उस पर अभी हम काफ़ी सफलता प्राप्त कर चुके हैं, उस पर काम कर रहे हैं। तो उसी दौरान तब मैं राजधानी ट्रेन में मैं सफ़र कर रहा था, तो उन वर्कर्स ने बताया कि भाई हमें तो 5,000 6,000 रुपये वेतन मिलता है और हमें 24 आवर इन ट्रेनों में काम करना पड़ता है, कोई छुट्टी नहीं है, 30 के 30 दिन काम करना पड़ता है, कोई ईएसआई नहीं है, कोई पीएफ नहीं है। और एक उन कर्मचारियों ने बताया कि जी कोई अगर घटना हो जाए, एक्सीडेंट हो जाए या कोई और घटना हो जाए, तो क्या देते हैं, भाई ये तो हमारा आदमी नहीं है, ये तो उसका तो रिकॉर्ड ही कुछ नहीं है, मेंटेन ही नहीं करते हैं रिकॉर्ड। तो उस तरीके से उन्होंने जब बताया तो फिर मैंने उस पर मुझे सोचने मजबूर हुआ। मैंने कहा चलो ठीक है, उनसे मीटिंग की, उनकी सहमति ली, उनको सदस्य बनाया। फिर उसके बाद हमने कार्रवाई शुरू की कंसर्न मैनेजमेंट्स को, जो वेस्टर्न रेलवे की जो मैनेजमेंट्स हैं चर्च गेट पर और दूसरी जगह, आईआरसीटीसी को आजकल इन्होंने सारे काम दे दिए हैं और आईआरसीटीसी ने सारा गड़बड़ घोटाला किया हुआ। तमाम उन्होंने वो सब कॉन्ट्रैक्टर बना करके, कुछ पता ही नहीं है कि इन कर्मचारियों को आखिर जो पैसे देने वाला है वो कौन है, पे मास्टर कौन है, प्रिंसिपल एम्प्लॉयर कौन है, कुछ नहीं पता। और इतनी धांधलेबाजी है कि उस ट्रेन के अंदर जो वीआईपी ट्रेन हैं, राजधानी जैसी वीआईपी ट्रेन हैं, उनके अंदर एक से एक बड़े सांसद चलते हैं, एक से बड़े बड़े ऑफिसर चलते हैं, एक से बड़े बड़े उद्योगपति चलते हैं, मगर उन कर्मचारियों का शोषण, जो लाखों कर्मचारी हैं, करीब करीब 1 लाख कर्मचारी पूरे देश में हैं जो इस तरह से काम शोषण का शिकार हो रहे हैं, उनकी कोई पीड़ा नहीं समझता है। तो फिर मैंने दिल्ली आकर के उस पर काम शुरू किया और तमाम कंसर्न मैनेजमेंट्स को लिखा, रेलवे को लिखा, मगर उस पर कुछ काम नहीं हुआ। हमने एक धरना भी दिया मुंबई में, वहाँ पर इनकी मांगों को लेकर के आज़ाद मैदान में, उसके बाद भी कुछ सुना नहीं। तो उसके बाद हमने पिछले जनवरी में अभी रेलवे बोर्ड को, ये रेलवे बोर्ड है एक, और जो पार्लियामेंट्री कमेटी रेलवे की है, जो पार्लियामेंट कमेटी होती है, उसमें सांसद होते हैं, उसमें सुदीप बंदोपाध्याय जी थे अभी तक। तो अभी तो खैर ये लग गया, अभी नई कमेटी आएगी जब, तो उसमें उसके चेयरपर्सन थे, उसमें स्टैंडिंग कमेटी, पार्लियामेंट्री कमेटी, स्टैंडिंग कमेटी फॉर रेलवे। और इसी तरह ये हमने ये दोनों पिटिशंस वहाँ फाइल की, उनकी पूरी तकलीफ उसमें पूरा बयान की। और उससे पहले पिछले नवंबर में मैंने रीजनल लेबर कमिश्नर सेंट्रल से रिक्वेस्ट की, उनको चिट्ठी दी कि भाई इन ट्रेन्स की जांच करो, इनकी इंक्वायरी करो, चेकिंग करो, जनरल चेकिंग करो इनकी, और जनरल चेकिंग करने के बाद उसका इनका रिकॉर्ड मेंटेन करो और आप हमें रिपोर्ट दो।
तो उन्होंने सुना, आरएलसी ने हमारी बात को सुना और उन्होंने माना कि लाखों वर्कर्स के साथ ऐसा गड़बड़ हो रहा है। तो उन्होंने निजामुद्दीन में जो ट्रेनें आई वहां पर, और जो ट्रेनें यहाँ पर आई नई दिल्ली में आई, जो राजधानी ट्रेन है अगस्त क्रांति राजधानी, और उन्होंने और दूसरी जो ट्रेन है जिनमें इस तरह की कैटरिंग चलती है, वहां पर उन्होंने छापेमारी की। वहां वर्कर से पूछा, मैनेजमेंट से पूछा, वो पूरी रिपोर्ट हमने इन रिपोर्ट के साथ लगाई है। 150 पेज की रिपोर्ट है वो, जो रिपोर्ट हमने दोनों कमेटियों को लगाई है, जो रीजनल रेवर कमिश्नर ने दी है, उनकी जो कमेटी ने छापेमारी की, उसमें स्पष्ट लिखा है कि ना तो वो जो कॉन्ट्रैक्टर हैं और रेलवे, ना उनका कोई रिकॉर्ड दिखा पाए जो मौके पे वर्कर मिले, ना उनको मिनिमम वेजेस मिलने का कोई रिकॉर्ड दे पाए, ना उनका कोई पीएफ ईएसआई का कोई रिकॉर्ड दे पाए, ना उनके कोई छुट्टियों का रजिस्टर दिखा पाए कि छुट्टियां मिलती हैं इनको। और राउंड द क्लॉक जानवरों की तरह काम कर रहे हैं, मनुष्य होने के बावजूद भी एक जीवन अमानवीय जीवन जी रहे हैं। तो उसके बाद हमने रेलवे बोर्ड को और पार्लियामेंट्री कमेटी को ये सारी शिकायतें दर्ज कराई, और उसके बाद ये हुआ कि आज बीच में अभी मैंने पिछले हफ्ते ये कहा था कि रेलवे बोर्ड का ये एक चिट्ठी आई है कि जिसपे कि उन्होंने माना इस बात को कि आगे कार्रवाई को उसको शुरू कर दिया है, और उसमें तमाम जितने कंसर्न, जितने ठेकेदार हैं, जितने आईआरसीटी, तमाम उनको उन्होंने जांच के लिए, तमाम चीजों के लिए कहा है। ये आंशिक शुरुआती हमारी जीत थी। उसके बाद आज ये पार्लियामेंट से, संसद से आज हमें ये चिट्ठी आ गई है, वहाँ पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी फॉर रेलवेज, उसकी एक चिट्ठी आ गई है, और इसमें उन्होंने कह दिया है कि भाई इसके ऊपर इमीडिएट एक्शन के लिए उन्होंने रेलवे को ये भेजा है। सर इसमें कितना बेनिफिट होगा वर्कर, जो पिछले अभी आप बता रहे थे कि 7,000 या 8,000 रुपए उन्हें सैलरी मिलती थी, तो अभी फिर इस लेटर आने के बाद या जो कार्रवाई होगी तो उससे वर्करों को कितना फायदा होगा और क्या क्या सुविधाएं उनको मुहैया कराई जाएंगी? देखिए, इससे करीब करीब 1 लाख कर्मचारी पूरे देश में, उनको बेनिफिट ये होगा कि सबसे पहले तो जो उनकी 5,000, 6,000, 7,000 जो वेतन उनको मिल रहा है फॉर 24 आवर का, वो 8 घंटे का वेतन हो जाएगा करीब करीब 20,000, जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो मिनिमम वेजिस है, और उसमें भी जो स्किल्ड अनस्किल्ड लगा के 18,000 मिनिमम हो जाएगा, 18 से 20,000 उनका वेजिस हो जाएगा उन वर्कर्स का, और वो होगा 8 घंटे के लिए, जो अभी वो 24 घंटे काम कर रहे हैं। फिर प्लस उनको ये बेनिफिट होगा कि एक राउंड मार के, जैसे मुंबई से ट्रेन चली दिल्ली, दिल्ली से फिर वापस वहां पहुंची, तो वहां पर उनको जा करके एक दिन का रेस्ट उनको देना पड़ेगा, जो अभी नहीं मिलता है। एक दिन रेस्ट करके फिर दोबारा वो आएंगे। तीसरी बात ये कि उनका ईएसआई, पीएफ का उनका प्रोवाइड हो जाएंगी सोशल सिक्योरिटीज। फिर तीसरे उनको बोनस मिलना शुरू हो जाएगा, उनके रिकॉर्ड मेंटेन हो जाएंगे मेन चीज। और सबसे अहम बात है कि जो उनकी जो वो वर्कर्स हैं उनको रेस्ट रूम मिलने शुरू हो जाएंगे, जो अभी नहीं मिलते हैं। जैसे कि कानून में जो कॉन्ट्रैक्ट लेबर एक्ट है उसमें लिखा है कि वर्कर्स को आप, अगर वर्कर्स को आप कहीं दूसरी जगह ले जाते हैं या मेजोरिटी वर्कर्स हैं, तो उनको आपको साफ सुथरे रेस्ट रूम देने पड़ेंगे रेस्ट करने के लिए, साफ सुथरे शौचालय होने चाहिए, साफ पीने का पानी, खाना, उनकी सुविधाएं हो जाएं। अभी ये है कि वो ट्रेन में ही सोते हैं। मजे की बात देखो, वो बेचारे 24 घंटे काम करके भी जहाँ ट्रेन यार्ड में खड़ी होती है उस ट्रेन में ही सोते हैं, जबकि वहाँ एसी वेसी बंद हो जाता है, पंखे भी नहीं है। वो इतनी गर्मी में, सर्दी में, उसमें वो पूरी तरह उस ट्रेन में ही सोते हैं, ना उसमें लाइट होती है ना कुछ होता है। जानवर की तरह कहाँ पर खाना खाएं, कहाँ पर नहाएं, कोई लेना देना नहीं है। इस तरह से अमानवीय जीवन वो जो जी रहे थे। तो अभी ये अभी क्योंकि अभी पार्लियामेंट, अभी इलेक्शन हो रहे हैं, अभी क्योंकि हमें खुशी है इस बात की कि इसी दौरान हमें चिट्ठियां आ गई, एक ऊर्जा मिली है, और ये जैसी नई गवर्नमेंट बनेगी फिर उसके बाद एकदम से इनकी कार्रवाई शुरू होगी। और अगले 6 महीने में हमें पूरी उम्मीद है कि हम इस पे लगातार नजर बनाए काम कर रहे हैं, और हमने अभी और इसके ऊपर कार्रवाई शुरू कर दी है। उनको दोबारा से जो जो चीजें रह गई हैं उनको भी हमने डालने की शुरुआत कर दी है। तो करीब करीब ये 6 महीने के भीतर भीतर करीब करीब 1 लाख कर्मचारियों को भारी बेनिफिट होगा। भले ही रेगुलाइजेशन का अभी ना हो, लेकिन जो इनको पगार है, इनकी ओवरटाइम है, बोनस है, ईएसआई है, पीएफ है, रेस्ट है, छुट्टियां हैं, तमाम चीजें अब इनको रिकॉर्ड है इनके, वो इनके मेंटेन हो जाएंगे। और ये हमारे लिए बहुत फख्र की बात है कि हमारे द्वारा ये काम ये हुआ। तो ये हमारे साथ अशोक अज्ञानी जी थे। एक बात कहूंगा आपको, लड़ने का जज्बा अगर हमारे अंदर हो तो फरिश्ते भी आपका साथ देते हैं। कुछ ऐसी ही मिसाल अशोक अज्ञानी जी ने कायम की है उन तमाम गरीब और वंचित वर्करों के लिए जो अपने इंसाफ की लड़ाई लड़ रहे थे, लेकिन उन्हें कोई मसीहा नहीं मिल रहा था। लेकिन जब अशोक अज्ञानी जी आए और उनका हाथ थामा, तो कहीं ना कहीं उनके अधिकार असुरक्षित महसूस होते हैं। तो चाहे वो मामला
पार्लियामेंट बोर्ड का हो, चाहे वो मामला रेलवे बोर्ड का हो, जब अशोक अज्ञानी जैसे शख्स लड़ाई अपने हाथों में लेते हैं तो फैसला कहीं ना कहीं गरीब और मजदूरों के हाथ में आता है। तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए आपकी आवाज़ न्यूज़ 24 लाइव।